Good evening, all of you. How are you guys doing? I hope you guys are doing well. This is your educator, Dr. Kritika, welcomes you all here on An Academy. And there's a very big announcement for all of you that we are starting with our relearn series from tomorrow. Right? We are starting with our relearn NCRT. We are starting with our relearn NCRT from tomorrow. The timings for tomorrow's class will be from 6 p.m. Okay? So, kal ki timing jab aapka relearn start ho raha hai, wo hai 6 o'clock. Okay? Alright, so relearn is starting from tomorrow, that is 5th of March, and I'm starting with 6 p.m. class. Alright, so is that clear to everybody? Hello, everybody. Good evening. Good evening, good evening, good evening. Hello, Adant. Hello, Kismat. Good evening. Okay, is that clear? So today, the chapter of our interest, that is day 3, we are starting with the second chapter of our Flamingo book, that is Lost Spring. Okay, the story is about two children. Ye do bachcho ki kahani hai, bacha. Kaun kaun se? Ek ka naam hai Sahib-e-Alam aur dusra ka naam hai Mukesh. Right? So Sahib-e-Alam jo hai beta, it's a, like he is a rat picker. Wo kachra uthata hai, wo kura uthata hai. But ironically na uska naam ka matlab hai Lord of the Universe. But wo uthata kya hai? Wo kachra uthata hai. Right? Basically jo Sahib-e-Alam tha, wo native tha beta. Kahan ka rehne wala tha wo? Wo Bangladesh, Dhaka ka rehne wala tha. But bahut sare storms aa gaye wahan par, unka ghar, unka field, sab kuch kharab ho gaya. And that is why they have migrated to India in the search of food. Because food is the first and the foremost priority. Good evening, Khushi. Good evening, Ek. Good evening, good evening. Right? So food was a basic necessity for them, and that is why they have migrated to India. India mein kahan par aaye the bachcha? Delhi. Delhi mein kahan par aaye the? Simapur. Delhi ka, that is Simapuri. Wahan par reh rahe the wo, right? So wahan par ek jagah thi Simapuri, basically wahan par sab log slums mein rehte the, aur Simapuri mein survival ka matlab tha rag picking. Okay, so this was little bit about Sahib-e-Alam. Ab main baat karti hu Mukesh ki. Mukesh was born in the family of bangle makers. कहाँ पर था बेटा? वो फिरोजाबाद में था, राइट? सो मुकेश वॉज देयर, है ना? ये जो मुकेश था ना, ही वॉज देयर इन फिरोजाबाद. और फिरोजाबाद इज वेरी फेमस फॉर बैंगल्स, है ना? चूड़ियां बनाने के लिए बहुत फेमस था ये. और ही वॉज अ नेटिव ऑफ बांग्लादेश. ही वॉज अ नेटिव ऑफ बांग्लादेश. ओके, तो ये जो बेटा लॉस्ट स्प्रिंग, मतलब कि बचपन चला गया था इन बच्चों का, राइट? गुड इवनिंग एके चौधरी. इन लोगों का बचपन चला गया था बच्चा, राइट? सो आई वेलकम यू ऑल हियर ऑन एन एकेडमी 11th एंड 12th, आपका अपना चैनल. पहले फर्स्ट पार्ट का समरी अच्छे से पढ़ेंगे, उसके बाद सेकेंड पार्ट का समरी अच्छे से पढ़ेंगे, राइट? वेरी गुड स्मार्ट बॉय. तो पहला जो है ना उसका टाइटल क्या है? समटाइम्स आई फाउंड अ रुपी इन द गार्बेज. एंड सेकेंड का है आई वॉन्ट टू ड्राइव अ कार. बिकॉज मुकेश का सपना था कि ही वॉन्ट्स टू ड्राइव अ कार, ही वॉन्ट्स टू बी अ मोटर मैकेनिक, एंड ही डजंट वॉन्ट कैन यू हियर मी नाउ शिवम? अब आवाज आ रही है आपकी. उसका सपना क्या था बेटा? ही वॉन्ट्स टू बिकम अ मोटर मैकेनिक एंड ही डजंट वॉन्ट टू फॉलो द फैमिली लीनेज. ही डजंट वॉन्ट टू बिकम अ, यू नो, ही डजंट वॉन्ट टू बिकम अ बैंगल मेकर. ही वॉन्ट्स टू डू समथिंग एल्स फ्रॉम द फैमिली, है ना? और इसीलिए ना ही वॉज वेरी बोल्ड, ही वॉज वेरी करेजियस. अगर बात करें साहिब-ए-आलम की, तो उसने एक्सेप्ट कर लिया. लाइफ ने जो भी उसको दिया उसने एक्सेप्ट कर लिया. सो दिस इज अ स्टोरी. इस चैप्टर की जो ऑथर है उसका नाम है अनीस जंग, राइट? जो चैप्टर की ऑथर है उनका नाम है अनीस जंग. एंड बेसिकली अगर मैं बात करूं तो उन दोनों ने ना, उसने इन दोनों का इंटरव्यू लिया था एंड फिर एक अपने लेसन में इन दोनों को, इनका पार्ट पूरा लिखा कि यार ये लोग ऐसे क्यों हैं, व्हाई दे आर, बिकॉज ऑफ द विशियस सर्कल ऑफ पावर्टी. पावर्टी की वजह से दे आर इंक्लाइन टूवर्ड्स रैग पिकिंग
And some of them are inclined because they are doing petty jobs, they were doing something else, because unka basically kya problem tha na ki beta they were engulfed of poverty. Bahut zyada poverty ke andar ye log wo the, that is why. Got it? So dekhiye, फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं इंट्रोडक्शन की, फिर बात करेंगे थोड़ा सा अबाउट द ऑथर के बारे में बात करेंगे, फिर समरी के बारे में बात करेंगे. वेरी बिग अनाउंसमेंट, कल से क्या हो रहा है, आप लोग का रीलर्न शुरू हो रहा है और वो 6 बजे होगा आप लोग का. ऑलराइट, सो फटाफट चलते हैं. माय नेम इज डॉक्टर कृतिका एंड आई एम अ डेंटल सर्जन बाय प्रोफेशन एंड एजुकेटर बाय पैशन. आई हैव टॉट मोर देन थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स. आई एम अ मोटिवेटर, आई एम अ पर्सनालिटी डेवलपमेंट ट्रेनर. यू कैन यूज दिस रेफरल कोड टू गेट अ 10% डिस्काउंट ऑन योर अन अकेडमी सब्सक्रिप्शन. राइट, हाँ जी. अगर मैं बात करूं आपके टेलीग्राम चैनल की, बच्चों टेलीग्राम चैनल इज मी चैट डेली, है ना, ये आपका टेलीग्राम चैनल है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं. द लिंक इज देयर इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. ओके बच्चा, अगर मैं बात करूं अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन की, तो अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन आपको देता है लाइव क्लासेस, आपको देता है इंटरेक्शन विद एजुकेटर, साथ में देता है पोल्स एंड लीडर बोर्ड्स और लाइव डाउट सॉल्विंग सेशंस. राइट, इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स आप लोग को मिल जाते हैं पढ़ाई करने के लिए. साथ में सबसे पहले अगर आपने हेलो, गुड इवनिंग संगम, गुड इवनिंग विशाखा. राइट, सो सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर पे, अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लेना है, ठीक है, उसको इंस्टॉल कर लेना है बच्चा. तीसरी चीज क्या करनी होगी आपको, आपको प्लस सब्सक्रिप्शन लेना है, फिर अपना गोल मैनेज करना है, आप 11th क्लास में हो कि 12th क्लास में हो. आफ्टर दैट यू कैन टेक द सब्सक्रिप्शन. राइट, आपको सब्सक्रिप्शन मिलता है बेटा प्लस. प्लस एंड आइकॉनिक दोनों मिलते हैं सब्सक्रिप्शन, आपको 11th एंड 12th का मिल जाता है कंबाइन, और एक आपका सेपरेट 12th का भी मिल जाएगा, ठीक है. आइकॉनिक में क्या होता है, आपको एक एजुकेटर मिल जाता है, आपको डाउट क्लियरिंग सेशन मिल जाते हैं. गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सूरज. आस्क अ डाउट इज अ वेरी यूनिक फीचर विच इज ऑफर्ड बाय अनअकैडमी. अभी साइंस स्ट्रीम्स के बच्चों के लिए है. गुड इवनिंग सूरज. आपको क्या करना है, अपने जो भी डाउट है उसका पिक्चर क्लिक करके आपको अपलोड कर देना है, एंड यू विल गेट लॉट ऑफ थिंग्स, लाइक आपको एक वीडियो लिंक मिल जाएगा विद इन कपल ऑफ आवर्स. राइट, ओके, सो दिस इज अबाउट आपका कॉम्बो सब्सक्रिप्शन. इसमें आपको नीट यूजी के भी एजुकेटर्स मिल जाते हैं. गुड इवनिंग गीता, गुड इवनिंग शिवकांत, गुड इवनिंग विजय, गुड इवनिंग एंजल, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग एवरीबॉडी. और आपको इसमें 11th 12th के एजुकेटर्स भी मिल जाते हैं, साथ में आपको इसमें आईआईटी जेई के एजुकेटर्स भी मिल जाते हैं, साथ में 11th एंड 12th क्लास के भी एजुकेटर्स मिल जाते हैं. सो दिस इज अबाउट कॉम्बो सब्सक्रिप्शन. राइट, आप 12 मंथ्स का भी ले सकते हैं अगर आप, और अगर आप 24 मंथ्स का ले सकते हैं अगर आप क्लास 11th में आए हैं. राइट, वेरी गुड खुशी, ठीक है. सो अभी स्टार्ट करते हैं बच्चा. फर्स्ट ऑफ ऑल आपका डे 3 है, लॉ स्प्रिंग पढ़ने वाले हैं अपन लोग, ठीक है. तो डे 3 इट इज, एंड लॉ स्प्रिंग का स्टार्ट करते हैं. स्टोरीज ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड, ऐसा क्यों बोला गया स्टोरीज ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड, बिकॉज बच्चा, गुड इवनिंग अजय, गुड इवनिंग बेटा. नोट्स के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा बच्चा. राइट, हाँ जी, नोट्स के लिए टेलीग्राम चैनल शशिकांत. ओके, सो कल से आप लोगों का रीलर्न एनसीईआरटी स्टार्ट हो रहा है शाम को 6 बजे, ठीक है. रीलर्न एनसीईआरटी स्टार्ट कर रहे हैं बच्चा, और हाँ आज रात में क्विज, आज रात को क्वेश्चन आंसर्स है बच्चा, क्विज तो नहीं है बट क्वेश्चन आंसर्स है, ठीक है. सो 5 मार्च मतलब कल से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है 6 PM पे, ठीक है. कितने बजे, 6 PM पे स्टार्ट हो रहा है आप लोग का रीलर्न. कल से एनसीईआरटी पढ़ेंगे, पहला है आपका लास्ट लेसन, ठीक है. यस, लास्ट लेसन पढ़ेंगे. ऑल राइट, तो फटाफट स्टार्ट करते हैं लॉ स्प्रिंग की क्विक समरीज, मतलब पूरा एनसीईआरटी का निचोड़ है ये. राइट, पूरा का पूरा एनसीईआरटी का निचोड़ है ये, उसी का पढ़ा रही हूँ आप लोग को मैं. हाँ बेटा, लेसन ही पढ़ा रही हूँ, ठीक है. चलिए, समटाइम्स आई फाउंड अ रुपी इन द गार्बेज, ये किसने कहा है बच्चा, ये बोला है साहिब ने, है ना. ये किसने कहा है बेटा, ये साहिब ने बोला है कि समटाइम्स आई फाउंड अ रुपी इन द गार्बेज, द ऑथर कम्स अक्रॉस एवरी मॉर्निंग. साहिब को वो हमेशा रोज सुबह मिलता था, और साहिब ना अपना घर छोड़ के आ गया था बेटा. कहाँ का घर छोड़ के आ गया था बेटा, ढाका का.
राइट, ढाका में जो उसका घर था ना बेटा, वो छोड़ के आ गया था, और बहुत पहले छोड़ के आ गया था बेटा. ही इज ट्राइंग टू सर्च फॉर गोल्ड इन द हीप्स ऑफ गार्बेज इन द नेबरहुड. वो क्या ढूंढता था बेटा, वो गार्बेज ढूंढता था, गोल्ड ढूंढता था गार्बेज में, है ना, बिकॉज गार्बेज वॉज लाइक गोल्ड टू देम, है ना. स्प्रिंग का मतलब है बच्चा, बेसिकली स्प्रिंग का मतलब है यू कैन से जब हमारे नए प्लांट्स ग्रो करते हैं, बट इधर स्प्रिंग का मतलब है चाइल्डहुड के बारे में, राइट. हाँ जी बेटा, इसलिए रखा गया है क्योंकि बचपन में जब उनका टाइम था इंजॉय करने का ना, बट वो लोग क्या कर रहे थे, कोई लोग रैक पिकिंग कर रहे थे, राइट. ओके, सो द ऑथर आस्क साहिब कि ये सब क्यों करते हैं. तो साहिब ने बोला कि उनके पास कुछ है ही नहीं करने के लिए. तो उसने पूछा कि तुम स्कूल क्यों नहीं जाते हो. तो उसने कहा कि यहाँ पर कोई स्कूल ही नहीं है. एंड ही इज पुअर एंड वर्क्स बेयरफुट. एंड वो बेटा नंगे पैर काम करते थे और बहुत ज्यादा पुअर थे, लाइक दे वर वेरी वेरी पुअर. बेटा अभी ना अभी क्लास स्टार्ट हुई है, आ जाओ फटाफट, राइट. सो देयर इज नो स्कूल इन द नेबरहुड एंड ही इज पुअर एंड वर्क्स बेयरफुट. ठीक है, वो नंगे पैर काम करते थे बच्चा. देर आर 10,000 अदर शूलेस रैग पिकर्स लाइक साहेब. साहेब की तरह बहुत सारे लोग थे ना, साहेब की तरह और भी बहुत सारे लोग थे बेटा जो रैग पिकर्स थे, और दे लिव इन सीमापुरी. सीमापुरी का मतलब ही ये था, सीमापुरी का मतलब था बेटा आउटर आउटर साइड में थी दिल्ली के, और यहाँ पर ना बेटा मड के घर थे, राइट. मड के घर थे, वहां पर रूफ थे, टापोलिन लगा था, कोई भी सुएज नहीं था, वहां पर ड्रेनेज सिस्टम नहीं था, रनिंग वाटर नहीं था, सैनिटेशन नहीं था. दे आर स्क्वाटर्स. नाउ व्हाट इज स्क्वाटर्स, है ना. स्क्वाटर्स क्या होते हैं बेटा, स्क्वाटर्स वो लोग होते हैं जो इनलीगल तरीके से ना जगह को कब्जा कर लेते हैं, जगह को कॉन्फिस्केट कर लेते हैं, उनको बोलते हैं स्क्वाटर्स, राइट. ठीक है, हाँ जी बेटा. तो ये बांग्लादेश से आए थे बेटा, कहाँ क्यों आए थे बेटा, दिल्ली आए थे बांग्लादेश से, क्योंकि वहां पर स्टॉर्म की वजह से ना इनके सारे घर खराब हो गए थे, इनके सारे फील्ड्स खराब हो गए थे. अब दे हैव लिव्ड हियर फॉर मोर देन 30 इयर्स विदाउट आइडेंटिटी कार्ड और परमिट्स. ठीक है, इनके पास कोई भी राइट नहीं था वोट करने का, और इनके पास राशन कार्ड थे बिकॉज खाना बहुत जरूरी था, राइट. खाना बहुत जरूरी था बेटा उन लोगों के लिए, आइडेंटिटी कार्ड इतने जरूरी नहीं थे, वोटिंग इतनी जरूरी नहीं थी, बट खाना बहुत जरूरी था, राइट. फूड वॉज द अटमोस्ट प्रायोरिटी फॉर देम एंड दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर देयर सर्वाइवल. इसी वजह से ना बेटा, इसी वजह से ना खाने के लिए उनके पास थे मतलब राशन कार्ड थे, बट आइडेंटिटी कार्ड नहीं थे उनके पास, राइट. ये चीज बताई गई है. अब वेर एवर दे फाइंड फूड दे पिच देयर टेंट्स, दे बिकम ट्रांजिट होम. ट्रांजिट का मतलब होता है बेटा ट्रांजिट का मतलब होता है टेम्परेरी. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ट्रांजिट? ट्रांजिट का मतलब होता है टेम्परेरी. आज यहां पर खाना था तो यहां पर आ गए, कल वहां पर खाना था तो वहां चले गए. हेलो अभिजीत. चिल्ड्रन ग्रो अप इन देम एंड बिकम पार्टनर्स इन सर्वाइवल. मतलब उन्होंने भी बहुत ही छोटे छोटे काम करके, लाइक मतलब पिटी जॉब्स करके, फार्म में जाकर काम करके पैसा कमाकर, पार्टनर्स इन सर्वाइवल का मतलब क्या है? पार्टनर्स इन सर्वाइवल का मतलब क्या है बच्चा? दे वर वर्किंग हैंड इन हैंड विद देयर पेरेंट्स. ठीक है, दे वर वर्किंग हैंड इन हैंड विद देयर पेरेंट्स फॉर देयर सर्वाइवल. इन सीमापुरी सर्वाइवल का मतलब था बेटा रैक पिकिंग. सीमापुरी में सर्वाइव करने का मतलब था कि आप रैक पिकिंग कर रहे हो, आप कूड़ा उठा रहे हो. दो द इयर्स रैक पिकिंग हैज एक्वायर्ड द प्रोपोर्शंस ऑफ अ फाइन आर्ट. ये एमसीक्यू आता है कि रैक पिकिंग कैसा था बेटा. रैक पिकिंग वॉज कंसिडर्ड एज अ फाइन आर्ट. वो लोग इतनी बार रैक पिकिंग कर चुके थे ना कि उसको दर्जा दिया था फाइन आर्ट्स का. ठीक है, तो रैक पिकिंग वॉज जस्ट लाइक अ फाइन आर्ट. ये आपका एमसीक्यू में क्वेश्चन कभी कभी पूछा जाता है, राइट. गार्बेज टू देम इज गोल्ड. और गार्बेज को कंपेयर किया गया बेटा गोल्ड से. इट इज देअर डेली ब्रेड एंड रूफ ओवर देअर हेड्स, है ना. गार्बेज गार्बेज जो था ना उनके लिए गोल्ड था. इट इज देयर डेली ब्रेड एंड रूफ अपॉन देयर हेड्स. ठीक है ना, उनके लिए गार्बेज क्या था बेटा, उसको सेल करके ही वो अपना खाना ला पाते थे बिकॉज दैट वॉज कंसिडर्ड एज गोल्ड. क्योंकि उससे ना चुपचाप मतलब बेसिकली उनको कभी ना कभी कुछ ना कुछ मिलता था गार्बेज में से. तो गार्बेज वॉज लाइक अ गोल्ड फॉर देम, नॉट मटीरियलिस्टिक गोल्ड, बट येस. गुड इवनिंग बीपी सिंह, गुड इवनिंग.
Right? So sometimes Sahib finds a rupee or even 10 rupees note in the garbage heap. Kabhi kabar Sahib ko kya milta tha beta? Kabhi kabar Sahib ko koi paise mil jate the, 10 rupee ka note mil jata tha garbage mein. Aur na usko aur ichha aati thi ki yaar main aur sara dhoondu main aur bhi mujhe mil jayega, paisa mil jayega mujhe aur. राइट right? और गार्बेज का मीनिंग्स ना बेटा दोनों के लिए अलग था. पेरेंट्स के लिए गार्बेज का मीनिंग अलग था बेटा, राइट right? और बच्चों के लिए गार्बेज का मीनिंग अलग था. ये कभी कभी क्वेश्चन पूछते हैं बेटा एग्जाम में. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट लाइन्स, ये एनसीईआरटी की ही लाइन्स है बच्चा. गार्बेज का मतलब क्या था पेरेंट्स के लिए, चिल्ड्रन के लिए तो एक वो रैप्ड इन वंडर था बेटा, राइट right? और एल्डर्स के लिए उसका मतलब था सर्वाइवल, उनका ब्रेड एंड बटर वहीं से आता था गार्बेज को सेल करके, राइट right? तो बेटा बच्चों के लिए वो वंडर था और बड़ों के लिए वो क्या था बेटा, मींस ऑफ सर्वाइवल. इसमें से बेटा एमसीक्यू आता है तो इसको ध्यान से पढ़िएगा थोड़ा सा, ठीक है. बच्चों के लिए क्या था, इट वॉज समथिंग रैप्ड इन वंडर, क्योंकि कभी ना कभी उनको ना कोई मिल जाता था, कुछ चीज ऐसी मिल जाती थी क्योंकि वो वंडरफुल चीज थी, राइट right? और बच्चों एल्डर्स के लिए क्या था, वो मींस ऑफ सर्वाइवल, बिकॉज देयर ब्रेड एंड बटर इज डिपेंडेंट अपॉन द गार्बेज, दे यूज टू सेल गार्बेज बच्चा, है ना. कभी नहीं, कभी गोल्ड नहीं मिला बेटा. गोल्ड अरुषि इसलिए कंपेयर किया गया बेटा, गोल्ड को इसलिए कंपेयर किया गया गार्बेज से, बिकॉज इट वॉज वेरी प्रेशियस फॉर देम, इट वॉज द मीन्स ऑफ सर्वाइवल. बच्चों के लिए वंडर था और बड़ों के लिए सब सर्वाइवल का मीन्स था. ओके. वन विंटर मॉर्निंग द ऑथर फाइंड साहिब स्टैंडिंग बाय द फेंस गेट ऑफ द नेबरहुड क्लब. वहां पर वो क्या देख रहा था बेटा, ऐसे करके ना फेंस लगा हुआ था वहां पर, और नेबरहुड क्लब के पास वो खड़ा हुआ था. वंडर का मतलब था बेटा समथिंग विच इज वेरी वंडरफुल, कुछ ऐसी वंडरफुल था कोई चीज वहां पर थी, राइट right? अब क्या हुआ, साहिब स्टैंडिंग बाय द फेंस गेट ऑफ द नेबरहुड क्लब, और वो देख रहा था बेटा दो यंग लोग वहां पर क्या खेल रहे थे, टेनिस खेल रहे थे, राइट right? हाँ जी टेनिस खेल रहे थे वहां पर. एंड अब क्या हुआ बेटा, वो तो खेल नहीं पा रहा था टेनिस, और दे आर ड्रेस्ड इन व्हाइट, राइट वो बिल्कुल व्हाइट कपड़ों में ड्रेस अप थे. साहिब लाइक्स द गेम बट ही इज कंटेंट, मतलब वो सैटिस्फाइड था. कंटेंट का मतलब होता है सैटिस्फाइड, है ना, वो उसको देख के ही सैटिस्फाइड था. वंडर का मतलब होता है बेटा कुछ अजूबी सी चीज, कुछ सरप्राइज, क्योंकि उनको नहीं पता था कि कूड़े में से आदित्य उन्हें क्या मिलने वाला है. कभी उनको कॉइन मिलता था, कभी उनको कुछ और मिलता था, राइट right? So that was a thing, right? So content मतलब होता है satisfied. तो वो ना देख के ही खुश था, वो देख के ही खुश था. हाँ जी बताइए क्या क्वेश्चन पूछा है. अजय क्या क्वेश्चन पूछा है, पूछो. अभी वो स्टैंडिंग टू वॉच द गेम, क्या गेम था बेटा, टेनिस. तो कभी कभी एमसीक्यू बनता है यहां पर कि साहिब कौन सा गेम देख रहा था बेटा, टेनिस देख रहा था, ठीक है. साहिब इज वेयरिंग डिस्कार्डेड टेनिस शूज, उसने ना किसी मतलब किसी यंग बॉय ने वो चीज वो शूज डिस्कार्ड कर दिए थे, बिकॉज उस पर एक होल था, ठीक है. और साहिब ना वही शूज पहना हुआ था, दैट लुक्ड क्वाइट स्ट्रेंज ओवर हिज डिसकलर्ड शर्ट, और शॉर्ट्स पहने हुए थे उसने, डिसकलर्ड मतलब फीकी बिल्कुल फेडेड शर्ट्स पहनी हुई थी, राइट. And for one who has walked barefoot, even shoes with a hole is a dream come true. बेटा जो लोग नंगे पैर दौड़ते हैं ना, उन लोगों के लिए वो शूज, वो फटे हुए जूते भी उनके लिए ड्रीम कम ट्रू था. उनके लिए छोटे छोटे सपने थे उनके कि उनको शूज मिल जाए एंड ऑल, राइट. बट टेनिस इज आउट ऑफ देयर रीच बिकॉज दे के नॉट अफोर्ड दैट गेम, दे के नॉट अफोर्ड दैट गेम. गॉट इट. अब क्या हुआ, दिस मॉर्निंग साहिब इज ऑन हिज वे टू द मिल्क बूथ. अब नेक्स्ट बार क्या हुआ बेटा, ही इज नाउ एम्प्लॉयड एट अ टी शॉप. वो एक टी शॉप पे काम कर रहा था बेटा, उसको 800 रुपए मिल रहे थे और साथ में सारे मील्स मिलते थे, दिन के सारा खाना मिलता था, बट वो खुशी नहीं था उसके चेहरे पे, राइट. बेटा आई रियली डोंट नो विजय हिंदी के लिए क्या है. हाँ बेटा मेघा, मैं सारे नोट्स डाल दूंगी आप लोग के टेलीग्राम पे, मैंने कल भी पार्ट ए और पार्ट बी के देख लिए थे, ठीक है. थैंक यू अनुराग. अब क्या था बेटा, दिस मॉर्निंग साहिब इज ऑन वे टू मिल्क बूथ. वो कैनिस्टर उठा के ना, मिल्क का जो केन होता है उसको कैनिस्टर बोलते हैं बेटा, कैनिस्टर, CANISTER, कैनिस्टर उठा के जा रहे थे बेटा. वो कैनिस्टर काफी भारी था. नाउ ही वर्क्स इन अ टी स्टॉल. अब वो एक टी स्टॉल में काम करता था, ठीक है. मैं एक वीडियो में डाल दूंगी सारे लिंक्स, मैं एक शॉर्ट वीडियो बना दूंगी कल परसों, उसमें सारे लिंक्स में डाल दूंगी. ओके मेगा. अब बेटा उसको 800 रुपए मिलते थे, राइट. 800 रुपए मिलते थे उसको,
एंड साथ में उसको सारा खाने मिलता था, लाइक पूरे मील्स, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, एवरीथिंग ही यूज्ड टू गेट. बट साहिब इज नो लॉन्गर हिज ओन मास्टर. अब वो अपनी मर्जी का मालिक नहीं था. राइट नाउ ही इज वर्किंग अंडर समबडी, और जैसा वो कहते थे वैसा ही उसको करना पड़ता था. ही इज नो लॉन्गर हिज मास्टर, लाइक अपना विल का मास्टर वो नहीं रह गया था. ही वॉज नो लॉन्गर हिज विल मास्टर, नाउ ही इज नो लॉन्गर हिज मास्टर ऑफ हिज ओन विल. His face has lost the carefree look. उसके फेस पे वरीनेस थी, वरिड था वो काफी. उसके फेस पे वो खुशी नहीं थी जो खुशी उसको रैग पिकिंग करते हुए मिलती थी. हेलो माधव. His face has lost the carefree look, और he doesn't seem happy. वो बिल्कुल खुश नहीं था. उसको पैसे मिल रहे थे बट वो खुश नहीं था, बिकॉज वो अपनी मर्जी का मालिक अब नहीं था. राइट ठीक है, अब वो अपनी मर्जी का मालिक नहीं था. बट आज मैं अनअकैडमी में बताने वाली हूँ आप लोग को, अनुराग शाम को आ जाना 10:30 बजे, आई विल टेल यू हाउ टू राइट आंसर्स. ठीक है, वही चैप्टर है आज आपका, थर्ड लेवल के आंसर्स वही लिखवाऊंगी. ठीक है, ही डज नॉट सीम हैप्पी वर्किंग एट टी स्टॉल. उसको टी स्टॉल पे काम करना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, बिकॉज ही वॉज नॉट हैप्पी. राइट, ही वॉज नॉट हैप्पी. गॉट इट. अब जो सेकेंड पार्ट है बच्चा, वो है मुकेश की स्टोरी. ये वाली स्टोरी क्लियर है सबको, कोई डाउट तो नहीं है किसी को? ठीक है, रीलर्न जो सीरीज चलेगी बच्चा, उसमें वर्ड टू वर्ड एनसीईआरटी पढ़ेंगे. ये मैंने आपको एनसीईआरटी की जो जेस्ट है, समरी है, वो बताई है अभी. ठीक है, शॉर्ट में. ऑलराइट, हेलो हिमांशु, हेलो मेहुल. एंड ना अभी जो सेकंड पार्ट था ये था बेटा मुकेश, ये है मुकेश की स्टोरी. मुकेश वाज बोर्न इन द फैमिली ऑफ बैंगल मेकर्स, है ना. वो एक बैंगल मेकर्स की फैमिली को बिलोंग करता है बच्चा, बट उसके ड्रीम्स बहुत ही ज्यादा अलग है. वो रेगुलर नहीं सोचता, वो नॉर्मल लोगों से बहुत अलग सोचता. ठीक है, एंड उसने सोचा क्या कि बेटा आई वॉन्ट टू ड्राइव अ कार, आई वॉन्ट टू बी अ मोटर मैकेनिक. He wants to be a motor mechanic. और इसकी वजह से उसने बहुत स्ट्रगल किया, है ना, अपनी फैमिली के अलग जाके ना उसने बहुत स्ट्रगल किया. थैंक यू हिमांशु, हेलो कनेश. अब देखिए, ऑथर कम्स अक्रॉस मुकेश इन फिरोजाबाद. अब फिरोजाबाद में बेटा बैंगल मेकर्स बहुत ज्यादा हैं, लाइक वहां पर जनरेशंस काम कर रही है बैंगल मेकर्स की. मतलब समझो कि मतलब दादा परदादा परदादा, लाइक दैट, समझो. हाँ बेटा, चूड़ी बनाने वाले फैमिली में बिलोंग करता था, बैंगल मेकर की फैमिली को बिलोंग करता था वो. हिज फैमिली इज एंगेज्ड इन बैंगल मेकिंग. उसकी फैमिली बेटा जनरेशन से, थैंक यू सो मच माधव, बेटा उसकी फैमिली जनरेशन से चूड़ियां बनाती थी. बट उसने डिसाइड किया कि यार वो अपनी जनरेशन के अकॉर्डिंग नहीं जाएगा, वो अपनी फैमिली के अगेंस्ट जाएगा बच्चा. एंड ही विल फॉलो द पाथ ऑफ हिज ओन विल. उसका मन था मैकेनिक बनने का, तो उसने कहा मैं बन के रहूंगा भाई, मुझे मतलब नहीं है मेरी फैमिली कुछ भी करती हो. राइट, समझ गए. ओके स्मार्ट बॉय बेटा, व्हाट डज ऑथर वांट टू से दैट, देखो चिल्ड्रन दे वर नॉट वेयरिंग फुटवेयर बिकॉज दे वर नॉट हैविंग एनीथिंग. राइट, तो उनके पास थे ही नहीं, बट वो बहाना बनाते थे कि यार हमारे ट्रेडिशन है. कई लोग कहते थे मेरी मम्मा ने दिए नहीं स्लिपर्स, कई लोग कहते थे यार मुझे तो पहननी ही नहीं, मुझे इंटरेस्ट ही नहीं है, है ना. बट बेटा आज क्या है ना, आज ये चीज हमें समझ में आई कि उनके पास थे ही नहीं स्लिपर्स पहनने के लिए, तो वो पहनते कहां से. वो इतने ज्यादा विशियस सर्कल ऑफ पॉवर्टी में थे ना बेटा. व्हाट इज विशियस सर्कल ऑफ पॉवर्टी? विशेष मतलब नेवर एंडिंग सर्कल ऑफ पॉवर्टी में थे वो. कभी ना खत्म होने वाली जो सर्कल ऑफ पॉवर्टी होती है उसको बोलते हैं. हेलो कनिष्क, क्या हुआ गीता? बेटा स्टोरी वन से हमें यही मैसेज मिला कि यार बच्चों के ना जितने भी सोसाइटी है हमारी, वो रिस्पॉन्सिबल है क्योंकि बच्चे पढ़ नहीं पा रहे हैं. इवन हमारा जो ये हमारा बर्थ राइट है, एजुकेशन हमारा बर्थ राइट है बच्चा. आज भी इवन आफ्टर सो मेनी इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस, वी पीपल आर नॉट हैव गॉट द रियल इंडिपेंडेंस बिकॉज पीपल आर स्टिल स्ट्रगलिंग फॉर गेटिंग गुड एजुकेशन, है ना. सो वी शुड थैंक अनअकैडमी फॉर प्रोवाइडिंग अस अ क्वालिटी एजुकेशन, इजंट इट. सो बेटा आज की जैसे हमें एजुकेशन मिल रही है ना, उस टाइम पे बच्चों को एजुकेशन नहीं मिली थी. हेलो रोजी, हेलो कनेश, गुड इवनिंग. यस, दे वर लिविंग बिलो पॉवर्टी लाइन एंड दे वर स्ट्रगलिंग फॉर गुड एजुकेशन. इसीलिए जब ऑथर ने उससे पूछा था कि तुम स्कूल क्यों नहीं जाते हो, तो तुरंत साहेब ने बोला था कि मेरे यहाँ पर कोई स्कूल ही नहीं है, तो मैं कहाँ जाऊंगा स्कूल.
राइट तो बेटा अब सेकंड चीज क्या आई, जब दोबारा वो ऑथर से मिला तो उसने बोला, ये चीज बोली उसने कि भाई आपका स्कूल बन गया क्या, आप बोल रहे थे कि स्कूल बनाओगे आप, तो उसने कहा इतनी जल्दी स्कूल नहीं बनता। तब उसको ऑथर को रियलाइज हुआ कि कितनी खोखली बात करी थी, जिन बंदों के पास दो वक्त का खाना नहीं था बेटा उन लोगों से आप बोल रहे हो कि स्कूल नहीं जाओगे, बिकॉज बिकॉज हेलो ईशु गुड इवनिंग, हेलो हेलो सिद्धार्थ, उन लोगों से आप बोल रहे हो कि आप स्कूल नहीं जाओगे बिकॉज उनके पास पैसे नहीं थे, उनके पास खाना खाने के लिए पैसे नहीं थे बेटा, दे कैन नॉट अफोर्ड टू मील्स अ डे, तो हाउ कैन दे गो टू स्कूल, राइट, हाउ कैन दे गो टू स्कूल। तो इसीलिए बच्चा कि अभी क्या देखना है ना हम लोग को कि देखो अब मुकेश ने सबके अगेंस्ट जाके मुकेश ने सबसे अगेंस्ट सबके अगेंस्ट जाके उसने ये बात ठान ली, ही डिसाइडेड टू बी अ मोटर मैकेनिक एंड ही अनाउंसेस दैट आई विल लर्न हाउ टू ड्राइव अ कार नो मैटर व्हाट, नो मैटर वॉट मे कम बट आई विल बिकम अ मोटर मैकेनिक, ठीक है, और अपने फैमिली के अगेंस्ट जाके, अपने कल्चर के अगेंस्ट जाके, अपनी फैमिली लीनियज के अगेंस्ट जाके उससे ना उसने क्या करा, उसने बैंगल मेकिंग को मतलब उसने छोड़ा और ही वॉन्टेड टू बिकम अ मोटर मैकेनिक। एवरी अदर फैमिली इन फिरोजाबाद इज एंगेज इन मेकिंग बैंगल्स और हर कोई एंगेज था बच्चा, हर कोई इंगेज था वहां पर, फैमिली फैमिलीज पूरी पूरी इंगेज थी बेटा, एवरीबॉडी इन द फैमिली वाज इंगेज इन बैंगल मेकर्स, है ना, बैंगल मेकिंग फैमिलीज हैव स्पेंट जनरेशंस, दादा उनके परदादा फिर उनके सब मतलब उनके बच्चे फिर उनके बच्चे फिर उनके बच्चे, लाइक जनरेशंस वर इन्वॉल्वड इन बैंगल मेकर्स, बैंगल मेकिंग, राइट। बट उसने डिसाइड किया कि भाई मैं नहीं बनूंगा बैंगल मेकर, मुझे अपना मोटर मैकेनिक वाला ड्रीम पूरा करना है, आई वॉन्ट टू बी मोटर मैकेनिक एंड आई वुड नॉट फॉलो दिस फैमिली लीनेज, राइट। सो फैमिलीज हैव स्पेंट जनरेशंस वर्किंग अराउंड फर्नेसेस, भट्टी के आसपास, लाइक बहुत ज्यादा टेम्परेचर होता है वहां पर, इतना ज्यादा टेम्परेचर होता है कि बेटा कई लोगों की आंखों की रोशनी भी चली गई थी, मेनी पीपल हैव लॉस्ट देयर आईसाइट। बाकी वेल्डिंग जब आप करते हो बेटा, हाँ बेटा कर लेना, वही कर लेना शिवांगी, नो प्रॉब्लम। वेल्डिंग ग्लास बेटा मैं इसलिए करा रही हूँ क्योंकि MCQs ना MCQs कहीं से भी आ सकते हैं, बिकॉज मैं इसलिए आपको NCERT का एक एक पॉइंट से समरी निकाल के करा रही हूँ, बिकॉज NCERT से क्वेश्चंस कहीं से भी आ सकते हैं बच्चा, राइट। वेल्डिंग कर रहे थे वो ग्लास की, मेकिंग बैंगल्स फॉर वुमेन, क्योंकि बेटा क्या होता है ना बेटा, MCQs मैंने जया रखे हैं बेटा, कहाँ के लिए रखे हैं, मैंने संडे के लिए MCQs रखे, MCQs संडे को होंगे, ऑलराइट। नन ऑफ देम नो दैट इट इज इलीगल फॉर चिल्ड्रन लाइक मुकेश टू वर्क इन अ ग्लास फर्नेसेस। बेटा दोनों में क्या डिफरेंस था बेटा, मैं आऊंगी इस क्वेश्चन पे, साहिब और मुकेश में क्या डिफरेंस था कि साहिब ने जो भी सिचुएशन थी वैसे मान ली थी, बट मुकेश ने अगेंस्ट गया था, वो अपनी फैमिली के अगेंस्ट गया था, अपने कल्चर के अगेंस्ट गया था, राइट। नन ऑफ देम नो दैट इट इज इलीगल फॉर चिल्ड्रन लाइक मुकेश टू वर्क। अगर बात करें चाइल्ड लेबर की, ठीक है, अगर बात करें चाइल्ड लेबर की बेटा, तो चाइल्ड लेबर के बारे में किसी को नॉलेज नहीं थी वहां पर, राइट। एवरी चिल्ड्रन वॉज इन्वॉल्व इन दिस फैक्ट्रीज इन दिस। हाँ बेटा शिवांगी, ये आपका कल से जो आपकी रीलर्न सीरीज स्टार्ट हो रही है ना बेटा, 5th ऑफ मार्च से आपकी जो सीरीज स्टार्ट हो रही है उसमें कराऊंगी मैं, ओके। सो नन ऑफ देम नोन दैट इट इज इलीगल फॉर चिल्ड्रन टू वर्क, है ना। कितने लोग थे बैंगल मेकिंग फैक्ट्री में इन्वॉल्व बच्चा, 30 days लगेंगे अनोन, या मोके अली, हाई टेम्परेचर में काम करते थे वो, डिंजी सेल वहां पर, मतलब सफोकेशन थी वहां पर, एयर नहीं आती थी वहां पर, ऑक्सीजन नहीं थी, एंड वहां पर लाइट भी नहीं थी बेटा, एंड देयर आईज वर लो, लाइक मोर अकस्टम फॉर डार्क देन टू लाइट, एंड दे स्लॉग्ड, मतलब दे वर डूइंग हार्ड वर्क एवरी डे एंड लाइट, डे एंड नाइट दे वर डूइंग हार्ड वर्क, है ना, दूसरों की रोश, दूसरों की जिंदगी में कलर्स भर रहे थे वो, दूसरों जितनी भी मैरिड वुमेन थी बेटा, they used to wear bangles because it's a sign of their marital status, it is a sign of their new beginning. जब भी किसी की लाइफ की नई शुरुआत होती है बच्चा, जब भी कोई मैरिड होता है women, तो बेटा उसकी लाइफ में बैंगल्स का बहुत बड़ा महत्व होता है, राइट, इट्स अ पार्ट ऑफ द ट्रेडिशन। तो दूसरों की लाइफ में बच्चा, दूसरों की लाइफ, हाँ बेटा ये इंपॉर्टेंट लाइन्स है, दूसरों की लाइफ में कलर्स भरने के बाद ना उनकी अपनी लाइफ बिल्कुल ही ब्लैक एंड व्हाइट हो चुकी थी, बिल्कुल ब्लाइंड हो चुके थे वो लोग, अंधे हो चुके थे बेटा, क्योंकि उनकी लाइफ में ना इस फैक्ट्रीज में काम
कर करके ना उनकी आंखों की रोशनी चली गई थी बेटा, राइट। दे हैव लॉस्ट देयर आई साइट, दे हैव लॉस्ट द ब्राइटनेस ऑफ देयर आईज। एंड अगर लॉ होता ना बेटा, मुकेश के साथ साथ 20,000 बच्चे ऐसे थे जो इन फैक्ट्रीज में काम कर रहे थे इलीगल तरीके से। आपको पता है ना, चाइल्ड लेबर जो है वो इट्स अ क्रिमिनल ऑफेंस, राइट, इट्स अ क्राइम, राइट, इट्स अ क्राइम। तो बेटा ये उन लोगों को कुछ नहीं पता था, क्योंकि क्या होता है ना, बच्चे क्या करते हैं, बच्चे मीगर वेजेस पे काम करना शुरू कर देते हैं। नहीं इस रोजी, मैं इसके साथ साथ आपका रीलर्न स्टार्ट करा रही हूँ बेटा, वो भी जरूरी है ना। मीगर मतलब होता है बेटा लो सैलरी पे वो लोग काम करते हैं, इसीलिए बच्चों को रख लिया जाता है। जहां बड़े बेटा 1500 रुपए मांगेंगे, बच्चे 500 में खुश हो जाएंगे, 500 में क्या बल्कि 100 में खुश हो जाएंगे। उनको 100 रुपए मिल गए, उनके लिए बहुत बड़ी बात है, समझ रहे हो। सो बेसिकली राइट, दिस इज द वे। The author come across Mukesh in Firozabad. उसकी जो फैमिली थी वो बैंगल मेकिंग में इंगेज थी, बट उसको ये पता था कि उसको मोटर मैकेनिक बनना है और उसको ड्राइव करनी है कार, ठीक है। They walk down stinking lanes choked with garbage. उनका काफी सैनिटेशन प्रॉब्लम थी बेटा वहां पर। उनका जो घर था काफी स्लम एरिया में था, काफी कंजेस्टेड एरिया में था। वहां पर ना बहुत ही वॉल्स भी उनके ऐसे उनके घर के जो डोर्स थे ना वो भी ऐसे करके वॉबली लूज डोर्स थे, उनकी विंडोज नहीं थी घर में। ह्यूमन एनिमल सब एक साथ रह रहे थे बेटा, एंड दैट इज द ओनली रीजन कि मुकेश वांट्स अ बेटर लाइफ, मुकेश वांट्स अ बेटर लाइफ। एंड दे एंटर्ड अ हाफ बिल्ड शैक। अब वो एक छोटे से घर बेटा, आज नहीं है अनुराग, संडे को होगा बेटा। एंड अन अकेडमी पे आपका क्विज रोज होता है। अब वहां पर क्या था बेटा, थैच्ड विद द डेड ग्रास। अब एक पार्ट जो उनका घर का था ना बेटा, ओके कनिष्क, आई विल पेस्ट इट हियर। नेक्स्ट एक छोटी वीडियो बनाऊंगी, मैं उसमें सारे नोट्स पेस्ट कर दूंगी, लिंक आपको दे दूंगी मैं, डोंट वरी। एक छोटी सी कमजोर सी विमेन बैठी हुई थी वहां पर, वो खाना बना रही थी, कुकिंग द इवनिंग मील ओवर अ फायर स्टोव। एंड शी इज द वाइफ ऑफ मुकेश, एल्डर ब्रदर की वाइफ थी वो, ऑलरेडी इन चार्ज ऑफ 3 men, हर हस्बैंड मुकेश, है ना, हर हस्बैंड मुकेश एंड देयर फादर। वो ऑलरेडी 3 लोगों का बेटा, वो क्लास 6 बजे होगी आप लोगों की, ये क्लास 8 बजे होगी आप लोगों की, दोनों बैचेस चलेंगे आप लोगों के, और साथ में 10:30 बजे अन अकेडमी पे मिलेंगे, ठीक है। ये बेटा समरी है शिवांगी, एनसीईआरटी की इंपॉर्टेंट लाइंस की समरी है। मैं जो वर्ड टू वर्ड पढ़ाऊंगी वो रीलर्न में पढ़ाऊंगी 6 बजे कल से, ठीक है, ओके मानशु। अब क्या हुआ था बेटा, उनके जो फादर थे वो बहुत ही गरीब बैंगल मेकर थे। इतने साल उन्होंने हार्ड लेबर किया बेटा, पहले वो टेलर थे। ये एमसीक्यू आता है यहाँ से, इस लाइन से एमसीक्यू आता है बेटा, कि पहले उसके फादर क्या थे बेटा, तो उसके फादर पहले टेलर थे, फिर उसके बाद उन्होंने बैंगल मेकर बन गए, फिर उसके बाद वो उन्होंने फेल टू रिनोवेट द हाउस, और अपने बच्चों को उन्होंने स्कूल भी नहीं भेज पाए, उनके अपने घर को भी सही नहीं करा पाए, और साथ में अपने बच्चों को स्कूल भी नहीं भेज पाए। ऑल ही हैज मैनेज्ड टू टीच देम दैट व्हाट ही नोज। क्या बेटा सिखाया अपने बच्चों को, सिर्फ क्योंकि बैंगल मेकिंग है ना, आर्ट ऑफ बैंगल मेकिंग ही सिखाई उन्होंने ना, बच्चों को स्कूल भेजा बेटा। 6 o'clock एक क्लास होगी, संडे को एक होगी 8 बजे, सेम टाइम रहेगा, मंडे टू संडे आपका यही टाइम रहेगा बेटा, 6 PM एक क्लास 8 PM और रात की 10:30 बजे वाली क्लास, ठीक है, यही टाइम रहेगा, नो प्रॉब्लम। आपको जो भी डाउट्स है यू कैन पुट योर क्वेश्चंस, ठीक है। हाँ जी, तो बेटा पहले उसके फादर एक टेलर थे, ठीक है, उसके बाद वो बैंगल मेकर बने, पर अपने बच्चों को वो कभी स्कूल नहीं भेज पाए। ऑल दे कुड अफोर्ड इज 2 meals a day, साथ में उसको कभी स्कूल नहीं भेज पाए और घर को रेनोवेट नहीं करा पाए, राइट बेटा। उसमें अभी विस्तार रीलर्न चल रहा है, 10:30 वाली क्लास में विस्तार चल रहा है रीलर्न, ठीक है शिवांगी। अब क्या हुआ था, मुकेश के जो ग्रैंडफादर थे ना बेटा, ग्रैंडमदर थी ना, उसने ये सब चीजें अपनी आंखों से देखी थी, अपने हस्बैंड को ब्लाइंड होता हुआ उन्होंने अपनी आंखों से देखा था, क्योंकि ही वॉज इन्वॉल्व इन दिस बैंगल मेकिंग फैक्ट्री। और जो डस्ट निकलती थी ना बेटा, सिलिका जो उसके पार्टिकल्स होते थे ना, ग्लास पार्टिकल्स होते थे ना बेटा, वो उनकी आंखों में चले जाते थे, और काफी ज्यादा हाई टेम्परेचर में काम करने से क्या हुआ था बेटा, उनकी आंखों की रोशनी चली गई थी, right? Because the dust from the polishing of glass or bangles, she says that it is his destiny. उसने बोला बेटा किस्मत है उन लोगों की। Hello, why you brothers? Good evening.
उसने बोला किस्मत है, डेस्टिनी मतलब होता है किस्मत है बेटा, किस्मत विस्मत कुछ नहीं होती बेटा, यू कैन क्रिएट योर ओन डेस्टिनी बाय डूइंग हार्ड वर्क एंड स्मार्ट वर्क। मैं तो हमेशा ये मानती हूँ बेटा, अपनी अपनी किस्मत इंसान खुद बनाता है, उसकी किस्मत विस्मत कुछ नहीं होती, हाथों की लकीरें कुछ नहीं होती बेटा, लकी चार्म्स कुछ नहीं होते, इट्स नथिंग नथिंग, लक इज नथिंग, इफ यू कैन डू द हार्ड वर्क यू कैन अचीव एनीथिंग इन योर लाइफ, है ना। वो अंधों की तरह काम करते थे बच्चा, उनको इतने डार्कनेस थी, इतना गंदा टेम्परेचर था वहां पर, बहुत हाई टेम्परेचर था फर्नेस का बेटा, फर्नेस का मतलब होता है भट्टी, भट्टी को बोलते हैं हर्थ, हर्थ भी बोलते हैं भट्टी को, ठीक है। तो भट्टी का काफी ज्यादा टेम्परेचर था बेटा, उस वजह से क्या होता था बेटा, सफोकेशन होती थी वहां पर, और देयर आईज वर मोर कस्टम टू डार्क देन टू लाइट, उनको अंधेरे में काम करने की आदत पड़ चुकी थी, और अंधेरे में काम करते करते बेटा ऐसा हुआ था कि उनकी आंखों की रोशनी चली गई थी। हेलो आदित्य, गुड इवनिंग। She implies that God given lineage है ये। Lineage मतलब हमारे मतलब मतलब क्या होता है ना सहारा, लाइक हमारे भगवान ने हमें ये दिया है और ये हमारे बुढ़ापे का सहारा है, ये हमारा मतलब ये गॉड गिवन लीनेज है, हम कभी भी इसको ब्रोकन नहीं कर सकते, हम कभी भी इसको तोड़ नहीं सकते, ये भगवान के द्वारा दिया गया वरदान है हमारे लिए, हम बैंगल मेकर्स कभी भी बैंगल मेकिंग के अलावा कुछ और नहीं कर सकते, बिकॉज इट इज गिवन टू अस बाय गॉड। हेलो जय, गुड इवनिंग, राइट। They have been born in the caste of bangle makers and have seen nothing but various colors of bangles. उसने बोला कि हम बेटा इस फैमिली में जन्म लिया है हमने, हम बैंगल मेकर्स के साथ ही जाएंगे, मतलब बैंगल बनाते बनाते ही आए हैं, बैंगल बनाते बनाते ही जाएंगे, क्योंकि उसने क्या बिलीव करते थे बेटा, वो बिलीव करते थे डेस्टिनी में। दे वर द वेरी सुपरस्टिशियस बिलीवर्स, सुपरस्टिशियस मतलब क्या होता है बेटा, अंधविश्वासी थे बहुत ज्यादा। उसने बोला कि भाई भगवान ने हमें ये वरदान दिया है, हम भगवान के अगेंस्ट कैसे जा पाते हैं। हेलो हर्ष, गुड इवनिंग, ठीक है। सो दिस शी इंप्लाइज दैट गॉड गिवन लीनियज कैन नेवर बी ब्रोकन, दे हैव बीन बोर्न इन द कास्ट ऑफ बैंगल मेकर्स एंड हैव सीन नथिंग बट द वेरियस कलर्स ऑफ बैंगल्स। उसने कहा हमने कुछ नहीं देखा बच्चा, हाँ लीनियज मतलब वी कैन से दैट लीनियज एज अ गॉड गिफ्ट और बून, यस यस यस, मतलब जैसे होता है ना बुढ़ापे में, बुढ़ापे का सहारा तो कहते हैं ना ओल्ड एज लीनियज ऑफ द ओल्ड एज, तो दैट इज डेस्टिनी एंड ओल्ड एज लीनियज, ठीक है। Boys and girls sit with their fathers and mothers welding pieces of colored glass into the circles of bangles. बहुत सारे बच्चे वहां पर कोई स्कूल तो जाता नहीं था, right? So they were sitting with their parents, they were welding the glasses pieces and they were turning it into the जो broken glass के pieces होते थे ना उसको जोड़ के वो bangles बनाते थे, right? They work in dark hutments next to the lines flames of flickering oil lamps. अंधेरे में काम करते थे, they were working in darkness. और darkness में काम करते करते they have eventually turned blind. Eventually, वो अंधे हो चुके थे, उनकी आंखों से उनको कुछ दिखता ही नहीं था, राइट। तो दूसरों की जिंदगी में रंग भरने वाले लोग खुद की जिंदगी ब्लैक एंड व्हाइट कर चुके थे, यदि माय पॉइंट, कलरफुल बैंगल्स बना के दूसरों की लाइफ में कलर्स भरने के बाद अपनी लाइफ वो ब्लैक एंड व्हाइट कर चुके थे, इवन ब्लाइंड हो चुके थे। जैसे ही वो एडल्टहुड में जाते थे बच्चा, दे वर टर्निंग ब्लाइंड, राइट। वो बच्चे बचपन से फैक्ट्रीज में काम कर रहे थे, बिकॉज ऑफ वर्किंग डे एंड नाइट इन द फैक्ट्रीज, अंधेरे में, लाइक बहुत ही डिम लाइट में। अंधेरे मतलब क्या है बच्चा, कि स्मार्ट बॉय अंधेरे का मतलब नहीं कि बिल्कुल डार्क में, इट्स लाइक वेरी वेरी डिम लाइट, बहुत ही मतलब कम लाइट आती थी वहां पर, सफोकेशन था। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग मामा कढ़ावा। देयर आईज आर मोर, देखो ये वर्ड आ गया, ये लाइन आ गई, देखो स्मार्ट बॉय तुम पूछो ना ये क्या है, देखो ये क्या है, Their eyes are more adjusted to dark than to light outside. उनकी आंखें ऐसी सेट हो चुकी थी बेटा, डार्क में वो अच्छे से काम करते थे, राइट, एंड दे ऑफन एंड अप लूजिंग देयर आई साइट बिफोर दे बिकम एडल्ट, ठीक है। अब क्या था बेटा, बेटा मुकेश की फैमिली में मुकेश था, उसका एल्डर ब्रदर था, उसकी वाइफ थी और उसके फादर थे, ठीक है, और उसकी मदर थी, ओके। Savita, a young girl in a drab pink dress, sits along the side of the elderly woman. Elderly woman के साइड में वो बैठी हुई थी बेटा। अब क्या हुआ था? ये समझ में आया? Their eyes are more adjusted to dark than to light, and they often end up losing their eyesight. उनकी आंखों की रोशनी चली जाती थी, जैसे वो adults बनने वाले होते थे बेटा, उनकी eyes की eyesight मतलब जो रोशनी थी आंखों की sight थी वो चली जाती थी। बेटा बेसिकली पेल पिंक कलर, उसको बोलते हैं ड्रैब, राइट, ड्रैब पिंक ड्रेस पहनी थी उसने, एंड वो एल्डरली वुमेन के साइड बैठी थी बेटा। अब क्या कर रही थी वो, शी इज सोल्डरिंग। गुड इवनिंग तनिषा, आई एम गुड, हाउ आर यू।
सोल्डरिंग मतलब क्या होता है बेटा, जोड़ना, है ना, जैसे वेल्डिंग होती है ना वैसे सोल्डरिंग, सोल्डरिंग जैसे होती है ना, लाइक इन सब पीसेस को इसके बीच में लिक्विड मेटल डाल के या ग्लास डाल के इसको पिघला के इसको जोड़ने को बोलते हैं सोल्डरिंग, है ना। हर हैंड्स मूव मैकेनिकली लाइक द टोंग्स ऑफ मशीन, उसके हाथ इतने ज्यादा मैकेनिकली ढूंढ रहे थे बेटा, राइट, मैकेनिकली उसके मतलब जो हाथ थे ना वैसे चल रहे थे कि वो मशीन की तरह काम कर रही थी। परहैप्स शी डज नॉट नो एनीथिंग द सैंक्टिटी ऑफ द बैंगल्स शी हेल्प्स मेक। अब उसको रिचुअल्स नहीं पता थे कि वो बैंगल्स जो है ना कितनी इंपॉर्टेंट है किसी की लाइफ के लिए। जब भी कोई मैरिड होता है बच्चा, बैंगल्स प्लेज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन देयर लाइफ, राइट। सो बेसिकली हाँ, वो मोल्ड कर रही थी, बैंगल्स बना रही थी, और बैंगल्स बनाना कितना इंपॉर्टेंट था ना, उसको इसके रिचुअल्स के बारे में, इसकी सैंक्टिटी के बारे में नहीं पता था, राइट। जय ग्लिबली का मीनिंग यू आर आस्किंग बेटा, ग्लिबली बेसिकली जो ग्लिबली होता है ना, ग्लिबली का मतलब क्या होता है कि व्हेन यू से समथिंग केयरलेसली, जब आप कुछ बोल देते हो बिल्कुल बिना सोचे समझे तो उसको बोलते हैं ग्लिबली। व्हेन यू थिंक विदाउट, वी डोंट थिंक, व्हेन यू स्पीक केयरलेसली, दिस इज कॉल्ड एज ग्लिबली। ओके, अब क्या हुआ था बच्चा? ऑलराइट, तो अब ना उसको नहीं पता था बेटा। अच्छा, समझ में आ गया। यस, बैंगल्स प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। द ओल्ड वुमन बिसाइड हर हैज नॉट एंजॉयड इवन वन फुल मील। पूरी जिंदगी में वो बूढ़ी औरत ने अभी भी पूरे अच्छे से खाना नहीं खाया था कभी भी, क्योंकि बिकॉज इन द इंटायर लाइफ टाइम अभी तक हर हस्बैंड इज एन ओल्ड मैन विद अ फ्लोइंग बियर्ड। लंबी सी दाढ़ी थी उनकी। ही नोज नथिंग एक्सेप्ट बैंगल्स। उनको बैंगल्स के अलावा कुछ नहीं आता था। ही हैज मेड अ हाउस फॉर द फैमिली टू लिव इन। ही हैज अ रूफ ओवर हिज हेड। और यही ना उसके लिए बड़ा, उसके लिए बड़ी बात थी कि बेटा उनके सर पे छत थी, उनके सर पे छत थी। उनको बैंगल्स के अलावा कुछ नहीं पता था बेटा। एंड उनके लिए ये बड़ी बात थी कि उनके घर पे उनका घर है, वो घर में रह रहे हैं। दैट वॉज समथिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर देम। बेटा ऐसे काम से भी कोई फायदा नहीं था, बिकॉज वो लोग कर्जे में थे। दे वर इन डेट एंड दे वर इन द विशियस सर्कल ऑफ पॉवर्टी। अब पॉवर्टी की वजह से ना उनके अंदर ये हिम्मत भी नहीं थी कि कुछ और काम कर पाए, राइट। लिटिल हैज मूव विद टाइम इन फिरोजाबाद, मतलब लोग अभी भी वैसे के वैसे थे, कोई भी चेंज नहीं आया था। देर वॉज नो चेंज, एवरीथिंग वॉज सिमिलर। सिम फैमिलीज डू नॉट हैव इनफ टू ईट। उनके पास खाने के लिए पैसे नहीं थे। दे डू नॉट हैव मनी टू डू एनीथिंग एक्सेप्ट कैरी ऑन द फैमिली बिजनेस ऑफ बैंगल मेकिंग। उनके पास पैसे नहीं थे बच्चा, राइट, और उनके पास कुछ भी नहीं था, कुछ और करने के लिए कुछ था ही नहीं। दे डू नॉट हैव एनी चॉइस, दे डू नॉट हैव करेज टू फॉलो देयर हार्ट्स, टू लिसन टू देयर हार्ट्स, एंड दैट इज व्हाई दे वर डूइंग नथिंग एल्स एक्सेप्ट फॉलोइंग देयर फैमिली बिजनेस दैट इज मेकिंग बैंगल्स, राइट। गुड इवनिंग श्रेया, गॉट इट। अब वो सिर्फ बैंगल्स बना रहे थे, दे वर जस्ट मेकिंग बैंगल्स, नथिंग एल्स। द यंग मैन एको द लैमेंट ऑफ देयर एल्डर्स, मतलब उसके वो आवाज दे रहा था उनके रोने को। लैमेंट मतलब होता है जो उनका पछतावा होता है, पछतावा करने के बाद जब कोई रोता है तो उसको बोलते हैं लैमेंट। दे हैव फॉलन इन द विशियस सर्कल ऑफ मिडलमैन हु ट्रैप देयर फादर्स एंड फोर फादर्स। अब जो विशियस सर्कल ऑफ मिडलमैन थे ना, जो बीच के लोग थे, ब्यूरोक्रेट्स थे, पॉलिटिशियंस थे, साहूकार थे, मिडलमैन थे, इन लोगों ने क्या करा था बच्चा? दे हैव इंट्रैप्ड, दे हैव ट्रैप्ड देयर फैमिलीज। उनको लोन दे दे के बेटा, लोन ना लोन लोन देते थे वो, बट उनका वो रीपे नहीं हो पाता था, उसपे और इंटरेस्ट चढ़ा, उनपे और इंटरेस्ट चढ़ा, फिर उसने दोबारा लोन ले लिया। एंड दिस इज व्हाट इज हैपनिंग, एंड दे वर ट्रैप्ड इन द विशियस सर्कल ऑफ पॉवर्टी व्हिच इज नथिंग बट एन नेवर एंडिंग प्रोसेस। कभी ना खत्म होने वाला, इटर्नल हो गया था, वैसे लग रहा था कि कभी नहीं खत्म होगा ये यार। ओके, समझ में आ रहा है। Years of mind-numbing toil. Toil मतलब क्या होता है बच्चा? Hard work. Hard work को बोलते हैं toil, ठीक है? तो they were doing hard work and they have killed all the initiative and the ability to dream. सोचने समझने की,
शक्ति उनके अंदर खत्म हो चुकी थी बेटा, दे वर नॉट थिंकिंग एनीथिंग एल्स, दे वर नॉट डूइंग एनीथिंग एल्स रादर देन टू फॉलो देयर फैमिली बिजनेस दैट इज फॉर मेकिंग बैंगल्स. बैंगल मेकिंग के अलावा वो कुछ नहीं करते थे. दे वर अनविलिंग टू गेट ऑर्गेनाइज इन टू द कोऑपरेटिव, मतलब वो कुछ और बिजनेस नहीं कर पा रहे थे बेटा, नहीं कर पा रहे थे कुछ और बिजनेस. दे वर लाइक इन्वॉल्व इन दिस बैंगल मेकिंग एंड दैट इज वॉट दे वर डूइंग. दर्शन, वाई डोंट यू टेल योर मदर अबाउट द सेम, अपनी मम्मा को भी ऐसे बोलो जाके बेटा. सुदर्शन शिंदे, यू आर मेकिंग योर पेरेंट्स प्राउड ऑफ योर सेल्फ, इजंट इट? अपने पेरेंट्स को बहुत ही तुम अच्छा फील करा रहे हो ये सब बातें बोल के यहां पर, इजंट इट? वाई डोंट यू कॉल योर मदर लाइक दैट? अपनी मम्मा को बोलो जाके, उनके भी तो होंगे. They fear that they will be hauled up by the police, beaten up and dragged to jail for doing something illegal. Right? So, उनको ये डर था कि अगर वो आवाज उठाएंगे तो उनको जेल में डाल दिया जाएगा. Right? उनको जेल में डाल दिया जाएगा, उनको मारा जाएगा because they were doing something illegal. And there is no leader. उनकी साइड से कोई भी लीडर नहीं था. Right? उनकी साइड से कोई भी लीडर नहीं था बच्चा. And that is why they were thinking कि वो कुछ गलत कर रहे हैं. है? तो बेटा गलत करने से ज्यादा अगर आप गलत टॉलरेट कर रहे हो तो वो भी गलती है आपकी. ऑलराइट, नो वन हेल्प्स देम टू सी थिंग्स डिफरेंटली, ऑल ऑफ देम अपीयर टायर्ड. एंड कोई भी ना बेटा, कोई भी दूसरे नजरिए से चीजें देख ही नहीं रहा था. एवरीबॉडी वॉन्ट्स टू फॉलो द सेम पाथ, दे वर रनिंग इन द रैट रेस. है ना? नहीं नहीं, आई एम ओके, आई एम ओके, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, इट्स ओके. ठीक है, तो बेटा दे वर रनिंग इन द रैट रेस, वो भेड़ चाल में चल रहे थे. हेलो राजन, गुड इवनिंग. दे वर रनिंग इन द रैट रेस, जो वो करेगा वो जैसे जो मेरा फ्रेंड कर रहा है मैं भी वही करूंगा, जो उसका फ्रेंड कर रहा है वो भी वही करेगा. तो दे वर रनिंग इन द रैट रेस एंड दे वर नॉट सीइंग एनीथिंग एल्स. राइट राइट, नो वन एल्स हेल्प्स देम टू सी द थिंग्स डिफरेंटली, ऑल ऑफ देम अपीयर टायर्ड. दे टॉक अबाउट पॉवर्टी, एपथी, ग्रीड एंड इनजस्टिस. हर कोई बात करता था, हर कोई बात करता था बेटा, पावर्टी है, हम लोग के साथ बुरा हो रहा है, इनजस्टिस हो रहा है, बट कोई भी आवाज उठाना नहीं चाहता था. नोबडी वांट्स टू रेज देयर वॉइस, नोबडी वांट्स टू शो दैट पीपल आर ग्रीडी, पीपल आर डूइंग इनजस्टिस. कोई भी आवाज नहीं उठाना चाहता था. एवरीबडी वांट्स टू क्रिब, वो मतलब क्रिबिंग करते थे यार, ये है वो है ऐसा है, हमारे साथ बुरा हो गया, हमें धोखा दे दिया, ये हो गया वो हो गया, बट नोबडी वांट्स टू रेज द वॉइस एंड दे ऑल टॉक अबाउट दिस थिंग. Two distinct worlds, visible one, families caught in poverty and burdened with the stigma of caste. कि भैया हमारे पे तो बेटा क्यों? क्योंकि वहाँ पर दो different worlds थे बेटा. क्या? एक तो poverty वाले थे, वो कुछ और सोच रहे थे, उनका मन था कि हम लोग bangle maker की caste में पैदा हुए हैं और वैसे ही मरेंगे. But दूसरी तरफ देखकर एक वो थे बेटा, कौन लोग थे? मुकेश जैसे लोग थे, जो जिसने सब कुछ चैलेंज करा एंड दे हैव स्टूड फॉर देयर ड्रीम्स, दे हैव taken a step and they have followed their dreams and they have achieved it also, right? And दूसरी जगह पे ये लोग थे बेटा, they were entrapped in the vicious circle of money lenders. पैसे लेते थे, चुका नहीं पाते थे, फिर से लेते थे, फिर चुका नहीं पाते थे, ऐसे करके उन पे कर्जा चढ़ता गया. मिडलमैन थे बेटा, पुलिसमैन थे, कीपर्स ऑफ लॉ थे और पॉलिटिशियंस थे. कभी कभी ये एमसीक्यू पूछा जा सकता है बेटा कि क्या बात हो रही थी, मनी लेंडर्स कौन थे बेटा? जो पैसा देते हैं ब्याज पे, राइट? पैसा देते हैं ब्याज पे, वो लोग उसको बोलते हैं इंटरेस्ट लगा के पैसा देते हैं ना, वो लोग उसको बोलते हैं मनी लेंडर. है ना? मॉर्गेज रखते हैं, चीजों को रख लेते हैं. है ना बेटा, ग्रामेटिकल एक चीज बताती हूँ मैं, एक चीज बताती हूँ. कभी भी डिड के साथ कभी भी वर्ड की वर्ब की सेकेंड फॉर्म नहीं आती है, ठीक है? हमेशा डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है. सो कभी भी ये नहीं होगा कि आई डिड नॉट सेड दैट, हमेशा आएगा आई डिड नॉट से दैट, बिकॉज से said, said होता है ना, तो कभी भी did के साथ stigma होता है बेटा, कलंक, मतलब सामाजिक कलंक बोलते हैं ना, जैसे बोलते हैं stigma. तो बेटा ये सारे लोग responsible थे, money lenders, middlemen, policemen, keepers of law, politicians, ये सब लोग involved थे बेटा, उनकी life all troublesome करने के लिए, right? Together they have imposed the baggage on the child that he cannot put it down. मतलब क्या कि उन्होंने बच्चे पे डाल दिया था, इसीलिए तो नाम आ गया चैप्टर का स्टोलन चाइल्डहुड. बच्चों का बचपन जो था वो छिन गया, स्टोलन चाइल्डहुड.
है ना, उनका जो बचपन था ना बच्चा बेटा, बिकॉज दे वर नॉट हैविंग करेज आदित्य, दे वर नॉट हैविंग करेज टू रेज देयर वॉइस, दे वर उनको डर लगता था, दे वर स्केयर्ड कि उनको जितने भी पुलिसमैन थे उनको मारेंगे, उनको जेल में डाल देंगे, इसीलिए बेटा इसीलिए उसने आवाज नहीं उठाई, किसी ने भी, किसी के अंदर करेज नहीं था बेटा। आवाज उठाने के लिए आपके अंदर करेज होना चाहिए, राइट? उनके अंदर वो करेज नहीं था, मुकेश के अंदर था बट साहिब के अंदर भी नहीं था, बिकॉज साहिब की डेस्टिनी में जो भी लिखा था उसने एक्सेप्ट कर लिया, ऐसी उसने कोई आवाज नहीं उठाई उसके खिलाफ, उसने अपनी डेस्टिनी मान के रैक पिकिंग को एनहांस कर लिया, उसने एम्ब्रेस कर लिया उस चीज को, उसने कोई आवाज नहीं उठाई, उसने कुछ एक्स्ट्रा नहीं करा, बट मुकेश ने अपने ड्रीम्स के लिए फाइट करी, राइट? यही डिफरेंस था दोनों में। मुकेश के अंदर डिटर्मिनेशन ज्यादा स्ट्रॉन्ग था, उसका विल पावर ज्यादा स्ट्रॉन्ग थी, एंड ही हैज अचीव्ड हिज ड्रीम्स, बट साहिब के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं था। ही वाज नॉर्मली, ही वाज ओके विद रैग पिकिंग, भले ही उसके नाम बिल्कुल आयरोनिकल था, उसका नाम का मतलब था लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स। इस थीम जो बेटा चैप्टर की थीम चैप्टर की थीम यही है बच्चा, व्हाट इज द थीम, कि यार बच्चों की ना, ये हमारी सोसाइटी की वजह से ना बच्चों का चाइल्डहुड चला गया है, and that is why we all are responsible, bureaucrats, middlemen, police people and makers of laws, in sab ki vajah se government hamare liye kuch kar nahi rahi hai bachcho ke liye, they have lost their childhood, right? and unke upar na ye bojh dal diya tha beta, ye poverty ka bojh unke upar dal diya tha, aur wo log chuka nahi pa rahe the, usko utar nahi pa rahe the, he accept is naturally as his father, apne bacche jo the na wo father ki tarah haar maan ke is business ko aage badhaye ja rahe the, but nobody was taking a step in raising their voice against the injustice. to do anything else they would mean to dare, unke andar himmat nahi thi to dare kaise karenge, right? they should dare to dream, but nobody is daring up to dream. Like nobody is taking a step forward in following their dreams, and that is why author is cheered when he senses a flash of it Mukesh ke andar. No problem Rajan, no problem. हाँ बेटा कायनात विस्तार भी यहाँ पर होगी, सब चीज होगी बेटा, no problem. सब चीज कराऊंगी बेटा, 30 days का बोला है ना मैं, आज तो day 3 ही है, day 3 में हमारा ये second chapter चल रहा है आज, ये मानो आप लोग, है ना, सेकेंड चैप्टर पूरा हो गया, कल इसके क्वेश्चन आंसर खत्म कर देंगे, फिर नेक्स्ट में हमारे पोएम स्टार्ट करेंगे, ठीक है, फिर विस्तार स्टार्ट करूंगी, फिर राइटिंग सेक्शन स्टार्ट करूंगी. एग्जैक्टली, वी मस्ट सी द चेंज फॉर व्हाट वी वांट टू सी इन अदर्स. पहले आपको खुद चेंज करना पड़ेगा. हम दूसरों को ज्ञान बांट देते हैं, बेटा पन्नी मत फेंको, पॉलिथिन मत यूज करो, पॉल्यूशन मत फैलाओ, ये करो, वैसा करो, ऐसा करो, और हम खुद क्या करते हैं, जब कोई नहीं देख रहा होता आइसक्रीम खाते हैं ना, तो रैपर वहीं फेंक देते हैं, कोई देख थोड़ी रहा, फेंक दो, राइट? तो फर्स्ट वी हैव टू बी द चेंज व्हाट वी नीड टू सी इन द वर्ल्ड, राइट? सो सबसे पहले अपने अंदर चेंज लाओ, अगर दुनिया चेंज करी है पहले अपनी सोच चेंज करो, है कि नहीं? तो पहले सोच बदलो फिर दुनिया बदलो. एंड बेटा अगर आप चेंज नहीं होगे तो लाइफ जो भी आपकी, यू कैन नॉट चेंज द वर्ल्ड, इफ यू कैन नॉट चेंज योर सेल्फ यू कैन नॉट चेंज द वर्ल्ड. अब ऑथर को बड़ा मजा आया बेटा जब उसने ये चीज देखी कि मुकेश के अंदर ना वो एक पैशन है, अपने ड्रीम्स को फॉलो करने का पैशन है, एंड ही वांट्स टू बी अ मोटर मैकेनिक, और उसने सब चीज करी जो भी मोटर मैकेनिक बनने की उसके अंदर एंड ही हैज डन एवरीथिंग व्हिच इज नीडेड टू बिकम अ मोटर मैकेनिक, राइट? उसने सब चीज करी, उसने वो सब चीज करी जो मोटर मैकेनिक बनने के लिए जरूरी थी. So what was the difference? नहीं बेटा, okay. So अब मुझे बताओ फटाफट मुकेश के बारे में, मुझे फटाफट दो पॉइंट्स बताओ जल्दी से. मुकेश कहाँ रहता था, मुझे आंसर करिए फटाफट. वेयर मुकेश वॉज लिविंग, मुकेश कहाँ रहता था बेटा, और मुझे बताओ बेटा साहिब कहाँ का नेटिव था. नहीं बेटा, आई एम हैविंग सम कफिंग प्रॉब्लम, दैट्स व्हाई. बताओ मुझे मुकेश का प्लेस क्या थी, वो कहाँ रहता था बेटा, और साहिब Yes, very good. साहिब कहाँ रहता था बेटा, साहिब नेटिव था बेटा बांग्लादेश का,
साहिब जो था बच्चा, ही वॉज अ नेटिव ऑफ बांग्लादेश, और अभी वो कहाँ रह रहा था बेटा, सीमापुरी में रह रहा था। ही माइग्रेटेड, वो माइग्रेट करके आ गया था बेटा, माइग्रेटेड टू इंडिया। इंडिया में कहाँ पर बेटा, दिल्ली। दिल्ली में कहाँ पर, सीमापुरी, राइट। सो ही माइग्रेटेड बेटा, क्यों माइग्रेट करा था बेटा, क्योंकि स्टॉर्म की वजह से क्या हुआ था, स्टॉर्म की वजह से उसके जितना भी हाउस था, उसके फील्ड्स थे, वो सारे के सारे खराब हो चुके थे, राइट। राइट, इसकी वजह से सारे के सारे फील्ड्स उसके खराब हो चुके थे, एंड दैट इज व्हाई ही हैज माइग्रेटेड देयर फॉर फूड, फूड के लिए, बिकॉज फूड वॉज द अटमोस्ट प्रायोरिटी, है ना, फूड वॉज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और फूड के लिए ही बेटा वो माइग्रेट करके बेटा इंडिया आए थे, और इंडिया में कहां पर आए थे बेटा, दिल्ली आए थे, और दिल्ली में कहां आए थे बेटा, सीमापुरी में आए थे। ये क्लियर है ना, क्लियर है ना बेटा। वैसे वो रहने वाले थे बेटा बांग्लादेश के, और बांग्लादेश में कहां पर रहने वाले थे बेटा, ढाका के। तो ही वॉज अ नेटिव, हेल, ये सारे वर्ड्स उतने रहने के लिए, रेजिडेंट ऑफ, ये सारे वर्ड्स आपके एमसीक्यू में यूज कर सकते हैं। स्टॉर्म की वजह से सारी की सारी क्रॉप्स डिस्ट्रॉय हो गई थी बेटा, इसी वजह से वो लोग माइग्रेट करके कहां पर आए थे बेटा, इंडिया में आए थे, इंडिया में दिल्ली में आए थे, दिल्ली में कहां पर है, सीमापुरी में आए थे, एंड सीमापुरी कहां पर है बेटा, ईस्ट ऑफ दिल्ली में है। ऑलराइट, क्लियर है। अब एक बात करें, अगर एक बात करें बेटा, एक चीज बात करें, वो थोड़े से इंपॉर्टेंट चीज के बारे में, तो साहिब के नाम का मतलब क्या था बेटा, ये क्वेश्चन कभी कभी आता है कि साहिब के नाम का मतलब क्या था बेटा। साहिबे आलम का मतलब था बेटा लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स, उसके नाम का मतलब था लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स। अगर आप चाहो तो ये चीज नोट कर सकते हो बच्चा, यू कैन नोट दिस, ओके, कि साहिब के नाम का मतलब था लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स, और बट वो करता क्या था बेटा, आयरॉनिकली ही यूज टू डू रैग पिकिंग, वो करता क्या था बेटा, कचरा उठाता था, ही यूज टू डू रैग पिकिंग, गॉट इट। दोनों में क्या कॉमन क्या था बेटा, दोनों में कि दे वर द विक्टिम्स, दे वर द विक्टिम्स ऑफ पावर्टी, दोनों में ही पावर्टी चीज जो थी वो कॉमन थी, एंड पावर्टी की वजह से क्या हुआ था बच्चा, पावर्टी की वजह से क्या हुआ था, दे कुड नॉट फॉलो द ड्रीम, बट मुकेश, जो मुकेश था ना, ही डेयर टू ड्रीम, और उसने अपना ड्रीम जो था वो फॉलो भी करा। उसका ड्रीम क्या था बेटा, टू बिकम अ मोटर मैकेनिक, टू बिकम अ, ही वॉन्ट्स टू बिकम अ मोटर मैकेनिक, और ही हैज फॉलोड हिज ड्रीम ऑल्सो, उसने अपने ड्रीम्स को फॉलो भी करा। क्लियर है अभी, अभी सारा कुछ क्लियर है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या थी बच्चा, वेरी इंपॉर्टेंट चीज एक और क्या थी बच्चा, हाँ बेटा, दे लॉस्ट देअर चाइल्डहुड, है ना, तो स्टोलन चाइल्डहुड जो है ना, बिल्कुल सच है, स्टोलन चाइल्डहुड है बेटा, क्योंकि दे लॉस्ट देअर चाइल्डहुड। दे लॉस्ट देअर चाइल्डहुड बेटा बिकॉज ऑफ द, बिकॉज ऑफ द विशियस साइकिल ऑफ पॉवर्टी, एक विशियस साइकिल थी पॉवर्टी की, उसकी वजह से क्या हुआ था बेटा, ही वहां, इसकी वजह से क्या हुआ था, दे वर सरेंडर्ड, लाइक, है ना, दे हैव लॉस्ट देयर चाइल्डहुड, एग्जैक्टली, दे हैव लॉस्ट देयर चाइल्डहुड। एक और चीज जो आपको याद रखनी है बच्चा, मुकेश कहां से था बेटा, मुकेश वॉज फ्रॉम द बैंगल मेकिंग फैमिली, ठीक है, बैंगल मेकर्स कहां से था बेटा, फिरोजाबाद से था, ही वॉज फ्रॉम फिरोजाबाद। इसका नाम लॉस्ट स्प्रिंग क्यों रखा गया बेटा, क्योंकि जैसे स्प्रिंग में क्या होता है, नई लीव्स आती हैं, नए प्लांट्स ग्रो करते हैं, वैसे ना स्प्रिंग को कंपेयर किया गया बेटा चाइल्डहुड से, है ना, और इन बच्चों का चाइल्डहुड खत्म हो चुका था, डिस्ट्रॉय हो चुका था बेटा पावर्टी की वजह से, गरीबी की वजह से, पावर्टी की वजह से इनका चाइल्डहुड डिस्ट्रॉय हो चुका था, इसलिए लॉस्ट स्प्रिंग नाम रखा है इसका, ठीक है। और बेटा इसके मैं अगर थोड़ा सा ऑथर के बारे में बात करूं, तो इसकी ऑथर थी बेटा अनीस जंग। बेटा कहाँ था इनका बर्थ प्लेस, था रौड़केला, और फिर ये यूएस चली गई थी अपनी पढ़ाई करने के लिए, फॉर हायर स्टडीज के लिए ये यूएस चली गई थी, हायर स्टडीज के लिए बेटा ये
यूएस चली गई थी। अब एक मजे की बात बताऊं, चाइल्डहुड से कंपेयर किया गया है। देखो एक एक मजे की बात बताती हूँ बेटा, कंट्रीज के। हाँ बेटा मैं अभी बताऊंगी आदित्य क्या क्या नोट करना है, आई विल टेल यू। मैं जब आपका संडे को क्लास लूंगी ना एमसीक्यू वाला, मैं तब बताऊंगी आपको। वेरी गुड हिमांशु। ओके सो बेटा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताने वाली थी वो ये है कि अनीस जंग ने इन दोनों बच्चों का इंटरव्यू लिया और तब उनको पब्लिश करा अपने चैप्टर में, है ना। तो ये स्टोरीज ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड वाली बुक से लिया गया है, ठीक है ना। तो बेटा एक चीज मैं बताना चाहती हूँ कि बेटा उसको बोला गया मॉर्निंग बर्ड्स, बोला गया था बेटा साहिब को और उसके फ्रेंड्स को बोला गया था मॉर्निंग बर्ड्स, क्योंकि रोज सुबह ना वो लोग ढूंढते थे क्या, दे स्क्राउंज फॉर गोल्ड, है ना। स्क्राउंज का मतलब क्या होता है बेटा, सर्च करना। दे यूज टू सर्च फॉर गोल्ड इन द गार्बेज, है ना। गार्बेज जो था ना उसका मतलब उसके लिए गोल्ड था। अब देखो दो मीनिंग्स थे गार्बेज के, गार्बेज के दो मीनिंग्स थे बच्चा। गार्बेज की बात करें तो गार्बेज जो था वो गोल्ड से कंपेयर करा गया उसको, बिकॉज समथिंग वेरी प्रेशियस। अब बच्चों के लिए उसका मतलब अलग था, चिल्ड्रन के लिए उसका मतलब अलग था बेटा, एल्डर्स के लिए उसका मतलब अलग था। एल्डर्स के लिए वो मीन्स ऑफ सर्वाइवल था, क्या था वो, मीन्स ऑफ सर्वाइवल था। और बच्चों के लिए वो थिंग ऑफ वंडर था, समथिंग रैप्ड इन वंडर, कोई ऐसी चीज जो रैप्ड थी वंडर में, वो बच्चों के लिए वो था। और एल्डर्स के लिए वो क्या था, मीन्स ऑफ सर्वाइवल था, उनका ब्रेड एंड बटर था। ब्रेड एंड बटर का क्या मतलब होता है बेटा, रोजी रोटी थी उनकी, उसी से उनको पैसा मिलता था। एक चीज और बताई गई बेटा सीमापुरी में, सीमापुरी एक स्लम एरिया है बच्चा जहां पर सारे के सारे रैग पिकर्स रहते हैं। हाँ बेटा वो सारे के सारे रैग पिकर्स रहते हैं, और सीमापुरी में अगर किसी को सर्वाइव करना है तो उसका यही काम है कि वो रैग पिकिंग करे, है ना। समझ गए, अभी समझ में आया। अब बेटा उनका ड्रीम क्या था, उनके ड्रीम्स बहुत छोटे छोटे ड्रीम्स थे बेटा। उनके लिए शूज ड्रीम था, है ना, टू मील्स अ डे ड्रीम था बेटा, ये सब चीजें उनके लिए ड्रीम्स थे। हमारे लिए क्या होता है बेटा, हमें नाइके का शूज चाहिए, हमें रिबॉक की टी शर्ट चाहिए, हमें हमें ना एडिडास का शॉर्ट्स चाहिए, बट इन लोग की क्या ड्रीम थे ना, इनको दो वक्त का खाना चाहिए था, राइट। अब ना ऑथर ने ना मजाक किया, अनीस जंग ने पूछा कि तुम स्कूल बोलने जाते हो क्या भाई, तुम स्कूल जाया करो। तो इन्होंने बोला कि यार हमारे पास, हमारे कोई जगह पे स्कूल ही नहीं है, हमारे स्लम पे बेटा। जैसे हम लोग को प्रिविलेजेस मिलते हैं ना, जो हम लोग को प्रिविलेजेस मिलते हैं ना बेटा, उन लोगों को कोई प्रिविलेज नहीं मिलते थे, उन लोगों को कोई फैसिलिटीज नहीं मिलती थी, राइट। हम लोग को तो फिर भी फैसिलिटी है कि भाई तुम यहाँ पढ़ सकते हो, वहां पढ़ सकते हो, इससे कोचिंग लगा लो, उससे क्वेश्चन लगा लो। इन लोग के पास तो खाने के लिए रोटी भी नहीं थी, दे डू नॉट हैव फूड टू ईट, राइट। बट स्टिल देयर पेरेंट्स मैनेज, है ना, उनके जो भी हो पाता था बेटा ये उन्होंने करा, है ना। दो स्टोरीज थी बेटा, मैं फिर से रिवाइज कर रही हूँ, दो स्टोरीज थी। एक था आपका समटाइम्स आई फाउंड अ रूपी इन द गार्बेज, पहली स्टोरी का नाम है, जो साहिब की स्टोरी थी बेटा उसका नाम है समटाइम्स आई फाउंड अ रूपी इन अ गार्बेज। और जो मुकेश की स्टोरी थी बच्चा उसका नाम था आई वॉन्ट टू ड्राइव अ कार, आई वॉन्ट टू, और दोनों के ऑथर का नाम है अनीस जंग। ओके अनीस जंग, गॉट इट, ठीक है बेटा, 100% लाने हैं, ठीक है, समझ रहे हो। तो ये था स्टोरी का आपका टाइटल, पूरा सब कुछ इसमें समझ में आ गया, किसी को कोई डाउट तो नहीं है बच्चा। यस ये पूछने की बात कि तुम लोग स्कूल जाते हो, उसको एहसास हुआ कि कितना हॉलो है उसका ये सब चीजें, एक हॉलो स्टेटमेंट था वो, बिकॉज वो कभी भी पूरा नहीं हो सकता था। और ऐसे झूठे वादे तो कितने लोगों ने उनसे किए थे, कितने लोगों ने उनसे ऐसे झूठे वादे किए थे कि हम तुम्हारे लिए ये कर देंगे, हम तुम्हारे लिए वो कर देंगे, हम तुम्हारे लिए ऐसा कर देंगे, हम स्कूल बना देंगे, हम तुम्हें खाना दे देंगे, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो उन लोगों के लिए कॉमन था, उन लोगों के लिए कॉमन बात थी, गॉट इट बच्चा, किसी को कोई डाउट तो नहीं है, ठीक है। कल इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे, थैंक यू देवांश, कल इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, सब तरीके के क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। वो कैब लिखवा दूंगी बच्चा, थैंक यू देवांश, थैंक यू सो मच बच्चा, ठीक है ठीक है। अब वर्ड टू वर्ड पढ़ेंगे आपका ना, हाँ बेटा, हाँ बेटा, 9 o'clock मैम की क्लास है, वेरी गुड, ठीक है। अब वर्ड टू वर्ड के बेटा आपका रीलर्न जो है ना वो स्टार्ट हो रहा है, आपका रीलर्न स्टार्ट हो रहा है बच्चा। कब से स्टार्ट हो रहा है रीलर्न,
फटाफट देख लो, रीलर्न आप लोग का स्टार्ट हो रहा है बच्चा। कल से 6 बजे आप लोग का रीलर्न स्टार्ट हो रहा है। ओके सो बच्चा, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको क्या करना है, पहले तो अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है, ठीक है। उसके बाद अपना इंस्टॉल कर लेना उसको फटाफट, और आपको बहुत ही कॉमन सा अच्छा सा फीचर आया है आस्क अ डाउट, ठीक है। आप अपने डाउट्स भी क्लियर कर सकते हो, कॉम्बो सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो यार, एंड यू कैन डू। तो आपका ना कल से स्टार्ट करेंगे बच्चा रीलर्न सीरीज, राइट। ये रीलर्न एनसीईआरटी सीरीज आपकी स्टार्ट हो रही है 5 मार्च से 6 PM। थैंक यू एवरीबॉडी, थैंक यू सो मच। ऑल राइट बच्चा बाड़ी, कल मिलते हैं, सी यू टुमारो, थैंक यू, कीप स्माइलिंग, गॉड ब्लेस यू ऑल।